जी अस्सलामुअलैकुम जी ब्रदर, ये शौक़ करें माशाल्लाह से कसूरी जोड़े का। ये आप शौक़ कर लें, चलते फिरते मैं पकड़ के भाइयों को शौक़ करवाता हूँ। बड़ा ही लाजवाब अंटीक जोड़ा है ये कसूरी। ठीक है जी, ये शौक़ करें आप। मैं अभी भाइयों को आँखों का पर पले का शौक़ करवाता हूँ, नर मादी का। जी ब्रदर, ये आँख का शौक़ करें। ठीक है जी, ये प्योर कसूरी मादी है ये देखें। ठीक है जी, इधर से भी आँख का शौक़ कर लें, उधर से भी देखें ज़रा कैसे टमाटर की तरह लाल आँख है इसकी। और ये पर देखें, ये दुम है और ये पंजे, कड़ियाँ इनको डली हैं इनके नंबर की। और ये कसूरी जोड़ा है जी ब्रदर, ये कसूरी नर का शौक़ करें ज़रा आप। कर रहे हैं शौक़। और मेरे भाई ये पर देखे ज़रा माशाल्लाह से कैसा लाजवाब पल्ला है इसका। और ये दुम है और ये पंजे में छोड़ के शौक़ करवाता हूँ जोड़े का। जी ब्रदर, ये शौक़ कर लें आप सारे भाई। ठीक है जी, जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता कर ले। लोकेशन लाहौर शहर, कार्गो, आल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएंगे। जोड़े का शौक़ कर लें आप।